हमारे मुख्यमंत्री जी क्या कह रहे थे कि हमारा 4 करोड़ वोट कट गया है। अब मुख्यमंत्री जी कैसे पता कि उनका 4 करोड़ वोट कट गया है? हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि 4 करोड़ वोट कट गया। तो हमने कैलकुलेट किया कि 4 करोड़ डिवाइडेड बाई 403, तो कम से कम 80,000 वोट चला गया बीजेपी का। तो इसलिए घबराए हुए हैं, अब भाग रहे हैं कि फॉर्म 6 कैसे भरवाएं। और हम लोग भी नजर रखे हुए हैं, फॉर्म 6 भरवाओगे हम एफआईआर कराएंगे। अगर आप नकली फॉर्म 6 भरवाओगे, अधिकारियों के माध्यम से दबाव बनाओगे, क्योंकि अधिकारी भी दबाव बना रहे हैं कि हमारे वोट बढ़ा दो, तो हम भी एफआईआर की कॉपी, एक प्रारूप तैयार कर दिया, ऐसे कागज लिख करके बस नाम ऐड करना है कि किसका फर्जी वोट है और एफआईआर लिखाएंगे।